नमस्कार दोस्तों। बहुत से लोगों की ये समस्या रहती है कि उनके घुटनों से सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त या कोई काम करते वक्त, उठते बैठते वक्त कट कट की आवाज़ आती है। घुटनों में मौजूद कार्टिलेज अगर घिस जाए तो हड्डियों के बीच रगड़ होती है, जिससे कट कट की आवाज़ आती है। आप देख सकते हैं कि बोन हमारे कैसे जुड़ा हो रहता है घुटने का। यहाँ पे घुटनों में जॉइंट में हवा के बुलबुले बन जाते हैं जो मूवमेंट के दौरान फटते हैं। इसकी वजह से आवाज़ आने लगती है। यहाँ पे आप देख ले सकते हैं घुटने का स्ट्रक्चर, पटेला, लिगामेंट, टिबिया, नी, क्वाड्रिसेप्स। तो इसी बीच में फ्लूइड होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इसके कमी होने से भी घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है। घुटनों की कट कट की आवाज़ से परेशान हो तो विटामिन डी एक ऐसा सोर्स है जो हड्डियों को मजबूत करता है। ऐसा विटामिन होता है। तो प्राइमरी सोर्स क्या है? सनलाइट। लेकिन इसके अलावे भी सेकेंडरी सोर्सेस हैं जिसके चलते आप सुपर फूड्स ले सकते हैं। प्याज, लहसुन में मौजूद सल्फर लुब्रिकेशन का काम करता है। इससे पैरों की सूजन कम हो सकती है। लाल शिमला मिर्च में A, B, C प्रचुर मात्रा में होता है। हफ्ते में एक बार लाल शिमला मिर्च जरूर खाएं। अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो हड्डियों के दर्द और सूजन को कम करते हैं। प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम और जरूरी खनिज से भरपूर बीन्स एक बेस्ट सुपरफूड है। घुटनों से कट की आवाज़ आने पर क्या करें? चना गुड़ आप खा सकते हैं, पर्याप्त पानी पी सकते हैं, दूध पी सकते हैं, कैल्शियम डी सोर्स वाले फ्रूट्स आप ले सकते हैं, सनलाइट्स में रह सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। अगर आपका वेट बॉडी पार्ट से ऊपर अधिक है, मतलब पैरों से ऊपर, तो आप उसे बैलेंस कर सकते हैं। घुटनों की आवाज़ की एक बड़ी वजह ग्लूकोसामाइन की कमी भी हो सकती है जो कार्टिलेज को ठीक करने में मददगार होता है। यह जोड़ों के दर्द एवं सूजन की कमी को कम करता है। कैल्शियम से भरपूर चीज़ें। कैल्शियम को हड्डियों का बूस्टर माना जाता है। तिल, रागी, दूध, दही जैसे सुपर फूड्स कैल्शियम से भरपूर होते हैं और घुटनों को मजबूत करते हैं। पोटेशियम। अगर घुटनों में जकड़न या आवाज़ आ रही है तो पोटेशियम की कमी भी इसकी एक वजह हो सकती है। इसे आप डाइट में शामिल कर अकड़न से प्राप्त राहत पा सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।